हेलो एवरीवन। तो जो आज की रेसिपी है सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट से बनती है, तो लिटरली इतनी इजी है कि इसको कोई भी बना सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया 1 कप कर्ड। मैंने उसको अच्छे से ब्लेंड किया। ब्लेंड करने के बाद मैंने 1 कप इसमें डाला है मैंगो पल्प। मैंगो पल्प डालने के बाद मैंने सिर्फ इसमें 2 चम्मच शुगर डाली है। तो इसको मैं अच्छे से फिर दोबारा ब्लेंड कर लूँगी। तो अब इसमें मैंने छोटी इलायची के बीज डाले हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं अच्छे लगते तो आप इसमें पाउडर भी डाल सकते हो या फिर इसको स्किप भी कर सकते हो। तो चलिए अब इसको मैं गार्निश कर लेती हूँ। इसको मैंने गार्निश किए हैं मैंगो से। मैंगो इसको मैंने छोटे छोटे स्लाइसिस किए थे और इसमें मैंने आमंड्स डाले हैं कुछ। तो ये देखो, ये हमारी रेडी है मैंगो रेसिपी। तो ये ज़रूर ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।